हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आई एम गणेश चंद, पीसीटी फिजिकल एजुकेशन ऑफ चिरंजीव भारती स्कूल। इन माय प्रीवियस वीडियो आई हैव डिस्कस अबाउट व्हाट इज टूर्नामेंट, टाइप्स ऑफ टूर्नामेंट मींस वेरियस टाइप्स ऑफ टूर्नामेंट एंड व्हाट आर द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स फॉर मेकिंग द पिक्चर ऑफ 11 टीम्स ऑन नॉकआउट बेसिस, 11 टीम्स, 12 टीम्स, 15 टीम्स और 50 टीम्स ऑन 100 टीम्स। दिस इज ओनली ऑन दिस मेथड यू कैन मेक द पिक्चर ऑफ various number of teams like 20 teams, 25 teams, 30 teams or 100 teams, how many teams are participate. So no one can team on the object on this picture if you will fix the number of matches, number of round if the teams are participating on the knockout basis. So no one can object and easily all the teams will participate on this tournament on the knockout basis and you will execute the tournament smoothly. So for making the picture of 11 teams on knockout basis, again I will revise before starting the picture. First you have to write the formula in the exam before making this picture. How many total number of teams will denote from the n? You have to first find out total number of by, next power of 2, total number of rounds and total number of matches. So as I have discussed in my previous video, you can see in the description for all the formulas and all the procedure for fixing this knockout basis. Now we make the picture. How many teams are participating? 11 teams are participating. So we'll make the picture. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. In this picture, we have divided the team in two half. First is upper half and second is lower half. In half, upper half, how many teams? 1, 2, 3, 4, 5, 6. As I have discussed in my previous video, how to divide the team in upper half and lower half. For upper half, formula is n plus 1 upon 2. And for lower half, n minus 1 upon 2. So 11 plus 1 upon 2 is equal to 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And for the lower half, n minus 1 upon 2 is equal to 11 minus 1 upon 2 is equal to 5. 1, 2, 3, 4, 5. Now, the problem is that in the odd number of odd teams if participating in the tournament, for example, 1 will play with the 2, 3 will play with the 4, 5 will play with the 6, 7 will play with the 8, 9 will play with the 10. But what about 11? One team will be the left. And in the next rounds, we'll get again five teams to play the match. So it will become tough to organize the matches smoothly and just divide the teams ki which team will participate in which pool. So then need to arrange the teams on the basis of knockout tournament. So this is the method. Fine. So first half you understood, students, and second half means the upper half and lower half. Now we'll just first of all we'll give the buys. Okay, number of buys as we have decided, next power of 2 minus total number of team. So 16 minus 11 is equal to 5. Total number of buys here, 5. So we have to give only 5 buys. Pure tournament में हमें 5 ही buy देना है, जो कि हमने formula पर previous video में मैंने पूरा explain किया है, description में लिखा भी है कि कैसे निकालेंगे. तो total number of buy we have to denote 5. So 5 teams will get the buy in the first round of matches. Now all the teams will shout or they can say ki I will get the buy, I will get the buy, I want the buy, means ki mujhe buy chahiye, mujhe buy chahiye. Because buy is a special term, the team which get the buy will allow to play directly the second round. Means ki jis team ko hum buy denge, wo team directly second round khelegi. Fine. So there is a way, there is a method to fixing the buy. The first buy will give to the last team, that is 11 team. The first buy will go to the last team 11, then second buy will go to the first team of upper half, first buy will be the last team of lower half, first and second buy will be the first team of upper half. Next, first buy, second buy, then third buy will go to the first team of lower half, first buy, last team of lower half, second buy, first team of upper half, then again third buy will be the first team of lower half. Then again, fourth buy will go to the last team of upper half. And then last, fifth buy will go to the next, second last team of the
लोअर हाफ. दिस इज द वे ऑफ फिक्सिंग द बाई. मीन्स की यहाँ पर 5 बाई हमें देनी थी, तो पहली बाई किसको जाएगी? लास्ट टीम लोअर हाफ की. दूसरी बाई जाएगी फर्स्ट टीम अपर हाफ. देन थर्ड बाई विल गो टू द फर्स्ट टीम ऑफ लोअर हाफ. देन फोर्थ बाई विल गो टू द लास्ट टीम ऑफ अपर हाफ. और लास्ट में फिर से वही शेड्यूल चलेगा, 1, 2, 3, 4, फिर से यहाँ 5, फिर से यहाँ 6. अगर 6 बाई होती तो 6 किसको जाता? सेकेंड नंबर ऑफ टीम को. फाइन, तो टोटल नंबर ऑफ बाई कितनी हो गई? 1, 2, 3, 4, 5. मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन करता हूँ कि बाई किस तरीके से देते हैं. सबसे पहली बाई, कितनी भी टीम्स पार्टिसिपेट कर रही हैं, सबसे पहली बाई हमारी जाती है लास्ट टीम को. लोअर हाफ के सबसे लास्ट टीम को पहली बाई जाती है, और दूसरी बाई हमारी जाती है फर्स्ट टीम को अपर हाफ के. उसके बाद सेम यही प्रोसेस चलता है, 1, 2 यहाँ पर हो गया. देन थर्ड बाई जाएगी फर्स्ट टीम को लोअर हाफ के, और फोर्थ बाई जाएगी लास्ट टीम अपर हाफ. अब यही प्रोसेस चलता रहेगा. फिफ्थ बाई आ गया, फिफ्थ बाई कहाँ आ रहा है? नंबर सेकेंड लास्ट टीम को आ रहा है. मीन्स कि नीचे से दूसरी टीम को आएगा. अगर हमें 6 बाई देना होता तो यहाँ 6 बाई कहाँ जाता? 6 बाई पहले से ऊपर वाली टीम को आता. तो दिस इज द मेथड ऑफ फिक्सिंग द बाई. अब बाई देने के बाद फर्स्ट राउंड मैच, जो जिस द टीम विच इज गेट द बाई, द टीम विल प्ले डायरेक्टली सेकेंड राउंड. नाउ द फर्स्ट राउंड, 2 को बाई, 2 नो बाई, 3 नो बाई, 4 नो बाई, एंड 5 नो बाई इन अपर हाफ. सो 2 विल प्ले विद 3 एंड 4 विल प्ले विद 5. नाउ नेक्स्ट 8 नो बाई, 19 नो बाई, 10 एंड 11 इज हैविंग बाई, 6 7 इज हैविंग बाई, एंड 1 इज हैविंग बाई. सो 8 विल प्ले विद द 9. सो इन द फर्स्ट राउंड ओनली 2 विल प्ले विद 3, 4 विल प्ले विद 5, एंड 8 विल प्ले विद द 9. फॉर एग्जाम्पल वी आर अज्यूमिंग 2 इज द विनर इन द फर्स्ट राउंड, 3 इज लूजर. तो वॉट इज द रूल ऑफ द नॉकआउट टूर्नामेंट? अ टीम विल अलाउ टू प्ले कंटिन्यूअसली अंटिल और अनलेस नॉट गेट डिफीटेड. वंस डिफीट ऑटोमेटिकली एलिमिनेट फ्रॉम द टूर्नामेंट. 4 इज विनर, 5 इज लूजर. नाउ द लूजर विल एलिमिनेट फ्रॉम द टूर्नामेंट. फाइन, अगेन 8 एंड 9, 8 इज द विनर, 9 इज द लूजर. सो लूजर विल एलिमिनेट फ्रॉम द टूर्नामेंट. अब 2 विल गेट द फर्दर चांस टू प्ले फॉर नेक्स्ट मैचेस, 4 विल गेट द चांस, एंड 8. नाउ इन द सेकेंड राउंड 2, 4, 8, अभी तो यहाँ पर हमारे हाउ मेनी टीम्स? ओनली 3 टीम्स इन द फर्स्ट राउंड. नाउ दीज टीम्स विल प्ले विद द टीम्स दैट ऑलरेडी गॉट बाई इन द फर्स्ट राउंड. जिस टीम को बाई मिला हुआ है, अब वो टीम इनके साथ खेलने वाली है. मीन्स 3 टीम्स, एंड यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, टोटल 8 टीम्स आ गई. 8 टीम इजिली खेल लेंगी. अब बी नंबर 1 टीम जिसे बाई मिला था, नाउ द नंबर 1 टीम विल प्ले डायरेक्टली विद द विनर टीम ऑफ फर्स्ट राउंड. सो फर्स्ट टीम 1 विल प्ले विद द सेकेंड. नाउ 4 विल प्ले विद द 6 इन द सेकेंड राउंड. 7 विल प्ले विद द 7, ऑलरेडी गॉट द बाई. सो 7 विल प्ले विद द 8 एंड 10 एंड प्ले. बोथ टीम्स गॉट द बाई इन द फर्स्ट राउंड. नाउ 2 इज द विनर विद प्लेइंग विद 1, 4 इज द विनर प्लेइंग विद 6, नाउ 8 इज द विनर प्लेइंग विद 7, एंड 10 इज द विनर प्लेइंग विद 11. नाउ इन द थर्ड राउंड हाउ मेनी टीम्स केम इन द थर्ड राउंड? 1, 2, 3, 4. रेस्ट ऑफ द टीम्स विल एलिमिनेट फ्रॉम द टूर्नामेंट एज पर द रूल ऑफ द नॉकआउट टूर्नामेंट. मीन्स की अ टीम विच, अगेन आई एम रिपीटिंग, अ टीम विल अलाउ टू प्ले कंटिन्यूअसली अंटिल और अनलेस नॉट डिफीटेड. वंस द टीम विल डिफीट, ऑटोमेटिकली एलिमिनेट फ्रॉम द टूर्नामेंट. मीन्स की यहाँ पर 2 जीत गई है, तो 2 विल प्ले द अलाउ टू प्ले थर्ड राउंड, एंड 1 इज द लूजर. सो 1 विल नॉट गेट एनी चांस टू प्ले फर्दर मैचेस, एंड नाउ 1 इज एलिमिनेट फ्रॉम द टूर्नामेंट. नाउ 2, 4, 8, 10, 2 विल प्ले इजली, 2 विल प्ले विद द 4 इज द विनर, 8 विल प्ले विद द 10, 10 इज द विनर. नाउ दिस इज द सेमी फाइनल, दिस इज द क्वार्टर फाइनल, दिस इज द सेमी फाइनल, नाउ दिस इज द फाइनल. इन द फाइनल, ऑलवेज इन द फाइनल ओनली 2 टीम्स कैन प्ले. नाउ 4 एंड 10, they both will play in the final match, and the final match, who is the winner? 10 is the winner. So this is the way of fixing the teams on the knockout basis, if number of teams are participating on the odd number of teams. Now picture of teams, 8 teams, picture of 8 teams on knockout basis. This is very simple. Why it is simple? Because number of teams in the even number, number of teams in the even number, then there is a no need to give any bye to any team. 1 will play with 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Easily 1 will play with 2 in the first round, 3 will play with the 4, 5 will play with the 6, and 7 will play with
फाइंड देन 2 4 6 8, 2 4 6 8 आर द विनर, 2 4 6 8 आर द विनर. लूजर, 1 इज लूजर, 3 इज लूजर, 5 इज लूजर एंड 7 इज लूजर. नाउ सेकेंड 2 विल प्ले विद द 4, 6 विल प्ले विद द 8. नाउ इन 2 एंड 4, 4 इज द विनर एंड 8 इज द विनर. नाउ हियर इन द सेकेंड राउंड 2 इज द लूजर. फर्स्ट राउंड 2 वॉज द विनर, सेकेंड राउंड 2 इज द लूजर. नाउ हियर 6 वॉज द विनर, नाउ 6 इज द लूजर इन द सेकेंड राउंड. नाउ इन द लास्ट दिस इज द फाइनल राउंड, दिस इज द फाइनल राउंड. इन द लास्ट 4 एंड 8 विल प्ले एंड 8 इज द विनर. सो दिस इज द वे ऑफ पिचिंग द फिक्सिंग द मैचेस एंड पुटिंग द टीम. इफ टीम्स आर इन द इवन इवन नंबर ऑफ टीम देन देर इज अ नो प्रॉब्लम, इजली वी कैन एग्जीक्यूट द मैचेस एंड टीम्स कैन पार्टिसिपेट. बट इफ द नंबर ऑफ टीम्स आर पार्टिसिपेटिंग इन द ऑड नंबर ऑफ टीम्स ऑन द नॉकआउट बेसिस देन वी नीड टू मेक दिस पिक्चर एंड इजली वी कैन गिव द बाई एंड वी कैन एग्जीक्यूट द मैचेस. स्टूडेंट अंडरस्टूड? थैंक यू. स्टे एट योर होम. जय हिंद एंड बी सेफ.